जय जगन्नाथ मु लिपुन आपण मानक लिपुन ओडिया टीवी चैनल को बहुत बहुत स्वागत करुच्ची। तो आज संध्यार कौन टॉप न्यूजेस रही आपण मानी मो भिडियो आपण मानक बताइबी। भिडियोटी शेष पर्यंत देखा सहित समस्ते भिडियो गोटे लाइक करूँ। समस्ते तले नाली कलर सब्सक्राइब बटन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे ऑल बेल आइकन को दबाई दिंतु, कारण जहाँ भी लेटेस्ट अपडेट रहा आपण मैंने सर्वप्रथम देखिपारे। तो चलतु आजिकार टॉप न्यूजेस कौन रही देखि नबा। तो देखंतु प्रथम अपडेट रही सुशांत सिंह राजपूत मृत्यु मामला उपरू हटिब परदा, जहाँकि सीबीआई को एम्स रिपोर्ट रे बड़ खुलासा। सुशांत शरीर मिलना विष बोली जहाँकि एम्स रिपोर्ट रे दर्शा जाइछि। 2 नंबर अपडेट रही कोविड कटकणा भितर आरंभ है विधानसभा मौसुमी अधिवेशन। तेबे मुख्यमंत्री शोक प्रस्ताव आगत पर गृह को अपराह्न 3टा पर्यंत मुलतवी करिसेंती बाचस्पति सूर्यनारायण पात्र। तो चलित अधिवेशन पर विधानसभा रूपदेख संपूर्ण रूपे बदली जाइछि देखिबाकू मिलिछि। 3 नंबर अपडेट रही प्राइवेट लाइसेंस प्राप्त गाड़ी गुड़िक कौनसी परिस्थिति रे व्यावसायिक उद्देश्य रे व्यवहार करा जाई पारिबो नाही। तो एपरि कले गाड़ी भड़ा करिथिबा व्यक्ति बा अनुष्ठान विरुद्ध रे एतला रुजु हेबो। तो एथि सहित प्राइवेट गाड़ीर मालिकंक विरुद्ध रे कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिबा नै परिवहन कमिशनर पक्षरु चेतावनी दिया जाइछि। तो सूचना अनुसार घरोई गाड़ी गुड़िक सरकारी एकक अनुष्ठान व्यक्ति विशेष एवं शिल्प संस्थार भड़ा उद्देश्य रे व्यवहार माने हेतु हेतु परिवहन बजार नजर आछि। तो एभली कार्य मोटरयान आईन 1988 को खोला उल्लंघन करुछि बोली तथ्य रही। 4 नंबर अपडेट रही केमिति रहिबो अनलॉक 5 रो रूप देख, जहाँकि एहारी उपरे रही समस्तंकर नजर। तो अनलॉक 5 रे कौन हेबो कोहलता कि एने आज किंबा आसंता काली केंद्र सरकार गाइडलाइन जारी करिवे बोली तथ्य रहउछि। तथापि मुख्यतः मंदिर, स्कूल, सिनेमा हॉल, पर्यटन स्थली खोलिबो कि नाही ता जणा पड़िबो। तो सेहीपरि आर्थिक गतिविधि उपरे सरकार किछि कोहल करिपारंती बोली आशा करा जाउछि। 5 नंबर अपडेट रही ओडिशार पाणीपाग को लेकिन, जहाँकि आसंता 30 तारिख रु अक्टोबर मास 2 तारिख जाए राज्य में वज्रपात और घूर्णिझड़र आशंका रही। तेणु यही सब जिला को विपद थिबा आशंका करा जाउछि। विशेषकर आसंता 30 तारिख में आपणकर बालेश्वर, भद्रक, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, गजपति, गंजाम, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, रायगड़ा, कलाहांडी, कंधमाल, बौद्ध, ढेंकानाल आदि जिले में जहाँकि बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हमार संभावना रही। तो यही अक्टोबर मास 2 तारिख पर्यंत लगी रहिबो। तेणु समस्ते निहाती भावे सतर्क रुहंतु आ सचेतन रहंतु। 6 नंबर अपडेट रही आज राज्य 15 जन कोरोना आक्रांत मृत्यु होती। तो फल राज्य में कोरोना जनित मोट मृत्यु संख्या 828 को वृद्धि पाई, जहाँकि राज्य स्वास्थ्य परिवार कल्याण पक्षर ट्वीट कर सूचना दी जाइए। भुवनेश्वर, कटक आ बालेश्वर 3 जन लेखाएं कोरोना आक्रांत मृत्यु होती। तो सेपरी पुरी 2 जनकर मृत्यु होता बेले झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, बलांगीर, नवरंगपुर जिलूर जड़े लेखाएं कोरोना आक्रांत मृत्यु होती तथ्य रही। 7 नंबर अपडेट रही आज राज्य में 3067 जन नुआ कोरोना पॉजिटिव चिन्हट होती। तो एमानक मध्यरु संगरोध केन्द्र 1809 जन जहाँकि चिन्हट होती। स्थानीय अंचल 1258 जन चिन्हट होती तथ्य रही। तो जहाँफल मोट आक्रांत संख्या 2,15,676 को वृद्धि पाई, ताकि खोर्धा जिले में सर्वाधिक 555 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट होता सूचना रही। तो सेपरी कटक जिलूर 230 जन चिन्हट होती। तो अपर पक्षे नयागढ़ जिलूर 68 जन, गंजाम जिलूर 34 जन, बलांगीर जिलूर 78 जन, बालेश्वर जिलूर 146 जन, कोरापुट जिलूर 55 जन, भद्रक जिलूर 59 जन, रायगड़ा जिलूर 41 जन, पुरी जिलूर 178 जन, सुंदरगढ़ जिलूर 62 जन, जगतसिंहपुर जिलूर 84 जन, संबलपुर जिलूर 98 जन, कलाहांडी जिलूर 54 जन, जाजपुर जिलूर 60 जन, कंधमाल जिलूर 81 जन, केन्द्रापड़ा जिलूर 94 जन, मालकानगिर जिलूर 24 जन, गजपति जिलूर 21 जन, मयूरभंज जिलूर 143 जन, झारसुगुड़ा जिलूर 96 जन, ढेंकानाल जिलूर 91 जन, नवरंगपुर जिलूर 58 जन, केन्दुझर जिलूर 81 जन, सुवर्णपुर जिलूर 22 जन, अनुगोल जिलूर 129 जन, बरगढ़ जिलूर 69 जन, नुआपड़ा जिलूर 85 जन, देवगढ़ 15 जन, बौद्धर 45 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट होती। से स्टेट पुल 211 जन कोरोना आक्रांत चिन्हट होती तथ्य रही। 8 नंबर अपडेट रही देश में कोरोना संक्रमण खूब जोर बढ़िबारे लगी, जार प्रभाव में 2020 आउ 21 अर्थनीति मान उत्पाद 11% कम हम बोली संभावना रही, जहाँ नहीं चेतई देती रेटिंग एजेंसी इक्रा बोली तथ्य रही। 9 नंबर अपडेट रही सोशल मीडिया रे वर्तमान हाज कपुल चैलेंज खूब भाइराल होबारे लगी, जहाँकि कपुल माने हाशटैग सहित निजर फोटो किंबा निज जनकर रैपिड फायर
जहाँकि फोटो इंस्टाग्राम फेसबुक ट्विटर सबु जगह सोशल मीडिया रे शेयर करूछंती। तो स्थिति एमिति जे लोक माने निजर व्यक्तिगत जीवन तथ्य मध्य किछि न बुझी न सुझी पोस्ट करिवारे लागि पड़िछंती। जहाँकि चैलेंज सुंदर आउ क्यूट लागुतले मध्य सारा देश रे साइबर एक्सपर्ट आउ पुलिस एथिपाई सावधान रहिबाकू अपील करिछंती। कारण थाना रे चैलेंज को नहीं अनेक अभियोग सामना को आसीची। जहाँकि पुलिस जणाइछि जे माने अनेक फोटोर दुरुपयोग माने हेउतबा अभियोग होईछि। जहाँकि जो माने अश्लील साइट पॉर्न साइट तो सेठी आपणक फोटो को लेकिन अपलोड करा जाउछि। जहाँकि आपणक फोटोर दुरुपयोग होउछि। तो जदि आपण माने जो कपुल चैलेंज रे आपण माने फोटो छाड़ुछंती ताले वर्तमान ठारू आपण माने सतर्क हो जांतु। कारण हुए तो आपणक फोटो को लेकिन मिसयूज करा जाई पारे ओके विभिन्न वेबसाइट रे। तेणु विभिन्न आपण फोटो को माने एडिट करिकी जो माने क्यूट कपुल अछंती तो से फोटो को मिसयूज करा जाउछि पॉर्न वेबसाइट रे। तेणु निश्चित भाव एप्रति समस्ते सतर्क रुहतु आ सचेतन रुहतु। तो जदि किसी आपण माने एमिति कपुल चैलेंज करूचंती बिल्कुल भी करंतुनी। कारण वर्तमान साइबर क्राइम एते मात्रा रे माने व्यापी गलानी तो से माने यार फायदा उठाउचंती। तो निश्चित भाव समस्ते सतर्क रुहतु आ सचेतन रुहतु। 10 नंबर अपडेट रही खूब शीघ्र आरंभ होउछि अमेजन और फ्लिपकार्ट जहाँकि फेस्टिव सीजन सेल। तो जानछु कौन रही आकर्षणीय ऑफर देखो अमेजन ग्रेट इंडियन सेल रे जहाँकि आपन जदि एचडीएफसी बैंक कार्ड रे शॉपिंग करूचंती आपन को 10% रिहाती मिलुची। तो सेही पड़ी फ्लिपकार्ट रे आपन माने एसबीआई कार्ड रे जदि शॉपिंग करूचंती आपन को 10% डिस्काउंट मिलियो बोली ऑफर रही। तो यह बहुत शीघ्र आरंभ हो। 11 नंबर अपडेट रही आज सुना दर बहुत मात्रा रे कमी जाइछि जहाँकि समस्त गोटे बहुत बड़ खुशी खबर। देखो आज भारतीय बजार में 24 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 49,250 टंका पहुंची बेले 22 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 48,250 टंका पहुंची। तो सेहीपरि ओडिशा भुवनेश्वर रे आपणकर 24 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 52,040 टंका थिबा बेले जहाँकि 22 कैरेट सुना दर 10 ग्राम प्रति 47,700 टंका अच्छी बोली तथ्य रही। जहाँकि सुना दर दिन को दिन कमिबार लगी जहाँकि गोटे बहुत बड़ खुशी खबर समस्त। 12 नंबर अपडेट रही बैंक अकाउंट में टंका थिले अधिक सावधान हुंतु जहाँकि नचेत हाथ पांतारे साइबर अपराधी लुटि नेबे समस्त टंका। जहाँकि एबे साइबर अपराधी अधिक हाईटेक हो जाइछंती। तो तांकर ए जो माने हाईटेक कारीनामा समस्त को आश्चर्य द्वंद्वे पका देछि। जहाँकि एमती एक घटना जहाँकि पाटणार आसी जहाँकि पाटणार बुद्ध कॉलोनी जड़े बैंक जड़े व्यक्ति माने ओटीपी का पिन न जानी बैंक अकाउंट रु टंका लुटि नहीं। तो साइबर अटैक बर्तमान एमती पैसा लुटुंट आपण मैंने भी जानीपर जे आपण खातार पैसा कटुची ओके। तो निश्चित भाव सतर्क रुहतु। कहीं भी आपन को कॉल करुच्ची कौन सी आपन को व्हाट्सएप रे लिंक आसी मेल रे लिंक आसी मेसेज आसी इग्नोर करंतु ओके। कारण बहुत सारा साइबर अपराधी वर्तमान मातिचंती। 13 नंबर अपडेट रही कोरोना काल में साधारण जनता समस्या दिन को दिन बढ़िबारे लगी। तो पनीपरिया दाम गत 2 मास आकाश छुआ रही सहित पियाज दर बहुत मात्रा रे बढ़ी जाइए। तो वर्तमान डाली दाम वृद्धि पाई जहाँकि देखा मिली। देशर राजधानी दिल्ली समेत अनेक बड़ बड़ सहर में डाली दाम 15 ରୁ 20 टंका वृद्धि पाई केजी प्रति बोली तथ्य रही। 14 नंबर अपडेट रही राज्य में दिन को दिन बढ़ुची कोरोना संक्रमण संक्रमित संख्या बढ़ुवा बेले मृतकों संख्या बढ़ी बढ़ी चली। तो से 8गढ़ में कोरोना संक्रमण दिन को दिन बढ़ी चली। तो या दृष्टि रखी 2 दिन पर 8गढ़ को सटडाउन घोषणा करा जायछि। कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी 8गढ़ व्यवसाय संघ पक्षर सटडाउन घोषणा करा जायछि। आज आ बुधवार को संपूर्ण सटडाउन घोषणा करा जायछि। एथिसहित अक्टोबर 1 तारिख रु 15 तारिख पर्यंत बजार समय कटकणा जारी होइछि। जहाँकि सकाल 7 ରୁ दिन 2टा पर्यंत दुकान बजार खोला रहिबो बोली जहाँकि 5 बजार कमिटी पक्षर निष्पत्ति निया जायछि। 15 नंबर अपडेट रही भुवनेश्वर जहाँकि बरीमुंड बैंक ऑफ इंडिया शाखारू दिन 2 पर लुट होइछि। जहाँकि बैंक कर्मचारी को पिस्तल देखाई लुटि नहीं 10 लाख टंका। दिन समय 2 जन दुर्बृत्त बैंक भीतर पशिथिले सेमाने कैशियर पाखरे पहुंची तो पिस्तल देखाई निकटरू 10 लाख टंका नहीं छु हो जाइथिले। तो खबर पाई मंचेश्वर पुलिस सेठारे पहुंची तदंत आरंभ करिछि बोली तथ्य रही। 16 नंबर अपडेट रही बीमा छाड़ टंका उठाण पाई समवाय बैंक आगे लंबा लाइन जहाँकि बिना मास्क रे चाषी जहाँकि मानुना सामाजिक दूरता बोली देखा मिली। 17 नंबर अपडेट रही पुरी रे संक्रमण वृद्धि जहाँकि 404 सेवायत कोरोना आक्रांत से 351 जन सेवायत और 53 जन कर्मचारी रही। तो एने श्रीमंदिर उन्नयन प्रशासक सूचना देइछंती।
18 नंबर अपडेट रही स्टेट बैंक नुआ ऑफर जहाँकि सस्ता है यही सब लोन जदि आपण मैंने नुआ घर कि नुआ कार किणवा चाहूँगी तेज आपण SBI सुजोगर लाभ जल्दी उठातु जहाँकि SBI बर्तमान गोल्ड लोन ग्राहकों स्पेशल ऑफर रही तो आपण मैंने कार लोन सुना लोन कि कौन व्यक्तिगत लोन जब आवेदन करुँच तो बर्तमान आपन को प्रोसेसिंग फी दवापाई पड़ोनी तो बर्तमान कार लोन उपरे जदि आपण मैंने कार किणुंट ताले से लोन उपर आपन को 7.5% माने कम सुधार प्रदान करा जाउची बोली तथ्य रही है गोटे बहुत भल कथा। 19 नंबर अपडेट रही चीन पर भारत सीमार पशिला नेपाल जहाँकि कलापाणी निकट में सेनापाई ब्यारक निर्माण करने को नेपाल गृहमंत्री कले शिलान्यास कहले 60 वर्ष धरी भारत दखल करिछि नेपालर यह स्थान। 20 नंबर अपडेट रही SBI जारी कला चेतावनी व्हाट्सएप माध्यम ग्राहकों को निज शिकार बनाउछंती साइबर अपराधी तो एणु ग्राहकों को SBI अनुरोध करिछि जे सेमाने कौनसी अजना नंबर कॉल बा मेसेज रो रिप्लाई दियंतु नाही व्हाट्सएप माध्यम साइबर क्रिमिनाल लटेरी किंबा उपहार जितबार लोभ देखी ग्राहकों को निज जाल रे फसाई देउछंती तो तापर ग्राहकों को टंका पाइबापी समस्त बरणी सेयार करने कहते तो बहुत सारा लोक मैंने जापर ना डिटेल सेयार करफल से आकाउंट पैसाटी कटुची तो जदि आपको व्हाट्सएप रे कौन मेसेज बा किसी कॉल किसी भी आसूची आपने तादर रिप्लाई दिंतु ना कौन लिंक आसिले क्लिक करूँ ना। 21 नंबर अपडेट रही चाषी को ठकीदेला कंपानी अधिक अमल आशा देखाई नकली बिहन देइथिबा अभियोग होइछि जहाँकि मोटा अंकर टंका ठकी नेला कंपानी कोरापुटर जयपुर ब्लॉक रू विभिन्न गाँव रू आसिला फसलर चित्र देखा मिली तो जहाँकि आजिकार टॉप न्यूज थे समस्त वीडियो भल लगे वीडियो लाइक करेंगे आपण सांगसाथी मान सहित शेयर करेंगे। जय जगन्नाथ जय हिंद वंदे मातरम।